इस बारे में हम बाद में बात करेंगे। आप काफी भीग चुकी हैं। It's okay. कोल्ड हो जाएगा आपको। एक काम कीजिए, आप अपने आप को सुखा लीजिए। कम से कम मेरी दोस्त पूरी जिंदगी सिक्योर तो फील करेगी, वरना आप जैसों का क्या भरोसा। क्या हुआ? आप ठीक थे? मेरा मतलब है मेडिसिन कुछ दो। रिलैक्स, मामूली सी छींक है, इतना परेशान होने का दिखावा करने की जरूरत नहीं है। किसको फोन करूं समझ में नहीं आ रहा। बाला, रूही और आदि कहाँ हैं? आदि तो स्कूल में ही रुका है फुटबॉल प्रैक्टिस के लिए, और रूही शवू के साथ पहले ही घर पर आ चुकी है। डोंट वरी, बच्चों को इशिता के बारे में कुछ भी नहीं पता है। ओह गॉड, मेरा सर फट रहा है बाला, मैं क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है। तो जुकाम ने मार डाला है मुझे। तुमने दवाई ली है कोई? ये क्या है? ब्रांडी विद हॉट वाटर। ट्रस्ट मी वंदू, इससे तुम्हारी सर्दी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। पागल हो गए हो? तुम्हें पता है ना मैं ड्रिंक नहीं करती। भाभी क्या हुआ? आपकी तबीयत खराब है? यार मामूली जुकाम सा है। माय गॉड, आपकी तबीयत तो बहुत खराब हो रही है। इसीलिए तो ऑफ मिला ऑफिस से। ये जैकेट किसका है? अभी अभी आई है, उसी से ही बातें कर रही हूँ। माया, ये अनु इच्छी की थी ना? जी। उन्होंने उससे कहो कि वो आराम करे। उसे कोई सर्दी की अच्छी सी दवा दे दो, ठीक है? मैं घर आ रहा हूँ। जी पर मैं आ रहा हूँ, बाय। हाँ जी ठीक। मेरा बस चलता ना तुझे जहर पिला देती। तेरे बाप की वजह से चुप हूं मैं। अनु! लालो जी। गॉड ब्लेस मी, गॉड ब्लेस मी, क्योंकि अब आरके से दवाई बनवा कर पी। ब्लेस यू। Excuse me. Okay, you're excused. Don't act smart with me, okay? मैं आराम करने के लिए नहीं, छींकें आ रही है इसलिए एक्सक्यूज मी बोल रही हूँ। पार्किंग से लॉबी तक आते आते बुरी तरह से भीग गई थी। ये बारिश भी ना। अच्छा, काढ़ा बना के दो। तुम मन लगा के काम करोगी? तुम्हारे लिए ज्यादा। एक्सक्यूज मी। तुम्हारी छींकें बंद होगी तभी तो काम पे कंसंट्रेट कर पाऊंगी। ऐसे बड़ी नाजुक हो ना तुम, बड़ी जल्दी बीमार पड़ जाती हो। ओके? नो आई एम नॉट ओके। इतनी रात को वो भी ठंड में आइसक्रीम खिला दी है शान, अब सुबह से छींक रही हूँ मैं, मेरी बैंड बज गई है। God bless you. Seriously? इतनी पहलवान बनती हो, इम्यूनिटी देखिए अपनी। मैं नहीं चाहता तुम्हारे इन झूठे आदर्शों की वजह से बेचारे आरफ का फ्यूचर खराब हो जाएगा। तुम ब्लेस यू।